नमस्कार दोस्तों, ZRF यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मर्ज की दवा बताने जा रहे हैं जिसमें रोगी को कोई फर्क नहीं पड़ता है और उसके घर वाले बेचारे परेशान रहते हैं। उनकी नींदें हराम हो जाती हैं। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा कौन सा रोग है जिससे रोगी को कोई फर्क नहीं पड़ता और उसके घर वालों की नींदें हराम हो जाती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा भी मर्ज है जिससे रोगी को कोई भी फर्क नहीं पड़ता और उसके घर वाले उससे बाकायदा बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और उसको मिलती है तो केवल शिकायतें मिलती हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, आप ऐसा करते हो तो हमारी नींद खराब हो जाती है। तो दोस्तों, इतना बताने के बाद आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस विषय में बात करना चाहता हूँ। दोस्तों, वो जो रोग है वो रोग खर्राटे का है। खर्राटा। सोते टाइम जो आदमी खर्राटा लेता है तो उसके घर वाले जो उसके साथ में सोए हुए होते हैं, उसके पास में सोए हुए होते हैं, उनको बड़ी प्रॉब्लम होती है। यहां तक कि खर्राटे वाला मरीज तो आराम से सोता है लेकिन घर वालों की नींद पूरी नहीं हो पाती है। जिनके घरों में खर्राटे वाले लोग हैं उनको उसका दर्द मालूम होगा और जो खर्राटे लेता है उसको उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। तो दोस्तों, मैं समझता हूं कि जिसको खर्राटे हैं वो दवा ले या ना ले, बाकी उसके घर वालों को चाहिए कि ये हमारा नुस्खा नोट करें और उसको ये दवा, ये योग जबरदस्ती दें, क्योंकि खर्राटे वाले को तो कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है तो उसके पास के रहने वाले, पास सोने वाले, पास लेटने वालों को फर्क पड़ता है और उन्हीं की नींद में खलल होती है। खर्राटे लेने वाला आदमी तो आप आराम से खर्राटे ले लेकर के खूब गहरी नींद में सोता है। तो दोस्तों, ये बहुत ही छोटा सा नुस्खा है, आप कर सकते हैं अपने घर पर ही। आपको इसे बाजार से ज्यादा कोई चीज लाना नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, अभी हम आपको बताने जा रहे हैं खर्राटे का एक बहुत बेहतरीन नुस्खा। अगर अभी तक आपने हमारा ZRF यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाल वाला बटन दबाकर और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारे आने वाले वीडियो आपके पास पहुंचते रहें। हमारा मकसद एक ही है कि लोगों का दुख दर्द को अपने बताई हुई दवाओं से, बताए हुए योग से, बताई हुई चीजों से दूर करना। अगर आपका एक भी इंसान हमारे बताई हुई चीज से सही हो गया तो हम अपने आप को बहुत बड़ा धन्य मानेंगे कि चलो हमारी मेहनत कम से कम कारगर हुई है। तो दोस्तों, कोई खास चीजें नहीं है इसमें। आप तो जानते ही हैं कि सोने के बाद जो इंसान खर्राटे लेता है उसको भी बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, लेकिन उसे ये लगता है कि हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके हार्ट में लोड पड़ता है बहुत ज्यादा। दिल के लिए बहुत ही नुकसानदेह है खर्राटा लेना। तो जो खर्राटा लेता है वो भी सुने और जिसके यहाँ खर्राटे वाले रहते हैं वो भी सुने और इसको नोट करें। इसके लिए दोस्तों हमें लेना है हल्दी। दोस्तों, हमें हल्दी लेना है जो कि एंटीबायोटिक के गुणों से भरपूर होती है और ये हल्दी बहुत ही अच्छी दवा है जिससे हमारे शरीर की सूजन, हमारी सांस नलियों की सूजन में भी बहुत अच्छा काम करती है। हल्दी को आप ले लीजिए। हल्दी लेने के बाद आप इसको सोने से पहले गुनगुने दूध में पिला दीजिए। हल्दी कितनी लेना है? करीब 1 चुटकी हल्दी ले लीजिए आप। 1 चुटकी हल्दी में गुनगुना दूध करके उसको हल्का ठंडा हो जाने दो, उसके बाद उसमें हल्दी डाल दीजिए आप
और उस खर्राटे वाले इंसान को नियमित रूप से कुछ दिन का सेवन करने से खर्राटे जैसी खतरनाक बीमारी से मुक्ति मिल सकती है। कोई पैसे का नुकसान नहीं, दूध आप पीते ही होंगे घर पे, और हल्दी तो आपके घर पे होगी होगी। एक चुटकी हल्दी और केवल आधा पाव दूध लेने से, गुनगुना दूध लेने से कुछ दिनों के बाद आपके खर्राटे जैसी खतरनाक समस्या का समाधान हो जाएगा। दोस्तों, इस नुस्खे को जरूर आजमाएं। मेरे ख्याल से मैंने जितने ही रोगियों को ये नुस्खा बना कर दिया है वो आज खर्राटे से मुक्त हो गए हैं। ये था हमारा आज का नुस्खा। और एक बार फिर मैं कहूंगा कि अगर आपने हमारा ZRF यूट्यूब चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू।